मारवाड़ की मीरा को भी विष दिया गया। राणा ने विष दिया, मानो अमृत पिया, मीरा सागर में सरिता समाने। ऐसी लागी लगन, ऐसी लागी लगन, ऐसी लागी लगन, लागी लागी रे लगन, लागी लागी रे लगन, ऐसी लागी लगन, मेरा हो गई मगन। वो तो गली गली हरी गुण गाने लगी, महलों में पली बन के जोगन चली, मेरा रानी दीवानी कहाने लगी। ऐसी पांच साल की मीरा थी और मीरा के गांव में एक बरात आई। मीरा ने, पांच साल की उस बेटी ने अपनी मां से कहा, मां ये क्या हो रहा है? मीरा की मां ने कहा, बेटा ये शादी हो रही है, ये दुल्हा है और हम हमारे गांव में दुल्हन को लेने आया है। मीरा ने कहा, तो मां मेरा दुल्हा कहां पर है? बेटा तू जब बड़ी होगी तब तेरा दुल्हा आएगा। नहीं, मुझे आज ही दुल्हा चाहिए, मुझे आज ही शादी करनी है। बच्चों की जिद आप सब जानते हैं। मीरा ने कहा, मुझे शादी करे, मुझे दुल्हा चाहिए, दुल्हा चाहिए, लेकिन दुल्हा कहां से लाऊं? अंत में मीरा की मां घर पर, सुंदर भगवान श्री कृष्ण का विग्रह था, मीरा को हाथ पकड़ कर लेकर गई और कहा, मीरा आज से ये गिरधर गोपाल, ये कृष्ण से मैं तेरा विवाह कराती हूं, ये कृष्ण ही तेरा दुल्हा है। और उस दिन से मीरा बाई, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई, कृष्ण की, कृष्ण को अपना पति मानने लगे, कृष्ण की सेवा, कृष्ण की पूजा करने लगे। जब मीरा बड़ी हुई उनका विवाह हुआ। मीरा का विवाह हुआ मारवाड़ के किसी राणा राजा के साथ, लेकिन मीरा कृष्ण को ही अपना पति मानती थी। संसार के लोगों ने कहा, मीरा तूने तो धर्म नष्ट किया, क्योंकि हमारे देश में पति को परमेश्वर माना जाता है। मीरा कहती है, धर्म मैंने नहीं, मैंने तो धर्म को निभाया है, क्योंकि आप पति को परमेश्वर मानते हो और मैं परमेश्वर को पति मानती हूं। ऐसी लागी लगन, ऐसी लागी लगन, ऐसी लागी लगन, लागी लागी रे लगन, लागी लागी। राणा ने विष दिया, ए मानो अमृत पिया, राणा ने मीरा सागर में सरिता समाने लगी, मीरा सागर में सरिता समाने लगी, दुख लाखों सहे मुख से मोहन कहे, दुख लाखों सहे मुख से मोहन कहे, मेरा गोविंद गोपाल गाने लगी, मेरा गोविंद गोपाल गाने लगी, वो तो गली गली हरी गुण गाने लगी। ऐसी लागी लगन मेरा हो गई मगन, वो तो गली गली हरी गुण गाने लगी, ऐसी लागी लगन मेरा हो गई।